स्टूडेंट्स, सो टुडे वी विल कंटिन्यू द टूल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। यस्टरडे आई हैव एक्सप्लेन्ड यू इन डिटेल अबाउट द रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, देयर क्लासिफिकेशन, देयर यूज एंड द डिफरेंट दैट फीचर्स ऑफ द रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, देयर टाइप्स, नॉमनक्लेचर, एवरीथिंग। नाउ टुडे वी विल स्टडी दिस क्लोनिंग वैक्टर्स, सम पोर्शन I had discussed yesterday, but I am starting it again from today, from cloning vectors, revising few portion and then the new one. So cloning vector is a small piece of DNA taken from a virus or a plasmid of bacteria that can be stably maintained in an organism and into which a foreign DNA fragment can be inserted for cloning purpose. So you know, cloning means making the copy. So in order to make the copy of the DNA, cloning vector is needed. And the cloning vector is selected from the plasmid of the bacteria or from the virus. And it is maintained in an organism and into which a foreign फ्रैगमेंट इज इंसर्टेड। तो क्लोनिंग वेक्टर वो स्मॉल पीस होता है डीएनए का जो बैक्टीरिया या वायरस के वायरस से लिया जाता है, बैक्टीरिया के प्लाज्मिड से, और इस शॉर्ट पीस ऑफ डीएनए के अंदर फॉरेन डीएनए को इंसर्ट किया जाता है फॉर क्लोनिंग पर्पस। क्योंकि ये जो डीएनए फ्रेगमेंट है, फॉरेन डीएनए फ्रेगमेंट, इसकी बहुत सारी कॉपी हमें बनानी होती है, तो इसको प्लाज्मिड डीएनए के अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर हम जो हैं कॉमन वेक्टर्स देखेंगे, दैट इज़ द प्लाज्मिड एंड बैक्टीरियोफेजेस। सो व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स, सेलियंट फीचर्स ऑफ द क्लोनिंग वेक्टर्स? एबिलिटी टू रेप्लिकेट विद इन बैक्टीरियल सेल इंडिपेंडेंट ऑफ द क्रोमोसोमल डीएनए। यस, प्लाज्मिड हैज दैट प्रॉपर्टी। रेप्लिकेट मीन्स एबल टू फॉर्म इट्स कॉपी, हाई कॉपी नंबर पर सेल, लाइक प्लाज्मिड 15 कैन मेक 100 कॉपीज पर सेल। देन एलियन डीएनए व्हेन इंटीग्रेटेड विद वेक्टर कैन मल्टीप्लाई इक्वल टू द कॉपी नंबर ऑफ द वेक्टर। सो एलियन डीएनए को भी जब हम इस प्रकार से किसी भी वेक्टर के अंदर इंटीग्रेट करेंगे, इंसर्ट करेंगे, तो वो एलियन डीएनए भी वेक्टर डीएनए के साथ उतनी ही कॉपी बनाएगा जितनी की वेक्टर डीएनए की बनेगी। वेक्टर्स कैन बी इंजीनियर्ड फॉर इजी लिंकिंग ऑफ फॉरेन डीएनए एंड सिलेक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट फ्रॉम नॉन रिकॉम्बिनेंट। सो वेक्टर्स को इस प्रकार से मैनिपुलेट किया जाता है, जेनेटिकली मैनिपुलेट करना, इंजीनियर्ड मीन्स जेनेटिकली मैनिपुलेट करना, कि उसमें जो फॉरेन डीएनए है उसको हम इजीली लिंक कर सकें, एंड देन आफ्टर वी कैन सिलेक्ट द रिकॉम्बिनेंट फ्रॉम द नॉन रिकॉम्बिनेंट। सो वील सी हेयर जीन क्लोनिंग विथ डिफरेंट वैक्टर्स हेयर, लाइक फॉर एग्जाम्पल यूल सी हेयर द वैक्टर इज सिलेक्टेड फ्रॉम द बैक्टीरिया। This is the plasmid, extra chromosomal part in the bacteria which is capable to replicate independently. Now after isolation of this that plasmid, foreign DNA is inserted and the formation of the recombinant DNA molecule takes place. This is rDNA. Now this recombinant DNA molecule inserted into the bacterial cell, and when this bacterial cell express the particular feature or the phenotype for which this foreign DNA is inserted, then it is known as the transformation. So this cell is the transformed cell, this is host cell. So this will this transformation we will see in the next generation. If the bacterium which has this particular stretch of alien DNA start to express, then that is the transformed cell. Now we'll see it in the virus also. So from virus also that viral DNA is selected for the vector, and the foreign DNA it is inserted into the viral DNA, formation of recombinant DNA molecule, then it is packaged into the mature virus by the transfection, then recombinant DNA molecules they are formed after the lysis of the cell, lytic cycle, if you remember you have studied in the 11th class. So these are the features of the cloning vectors, and we select the vectors from the bacterial DNA, that is plasmid, and the
virus also. Now, features required to facilitate cloning into vector. So, what features that vector should have so it allow the cloning? So, first the origin of replication, ORI, selectable marker, cloning sites and vectors for cloning genes in plants and animals. So, we will study one by one all these features. So, here what is origin of replication? So, this origin of replication is a sequence from where replication starts, and any piece of DNA when linked to this sequence can be made to replicate within the host cell. So, understood here? Means this is the sequence of DNA where replication starts. This is origin of replication. और जब इसमें ये alien DNA link किया जाता है, then it replicates with the host cell. So, understood? Origin of replication is the DNA sequence where, from where the replication starts. Understood? Now, further, if a piece of DNA is somehow transferred into an alien organism, most likely this piece of DNA would not be able to multiply itself in the progeny cells of the organism. But when it gets integrated into the genome of the recipient, it may multiply and be inherited along with the host DNA. ऐसा क्यों होता है? Because the alien piece of DNA, मतलब alien means foreign. So, the alien piece of DNA has become the part of the chromosome which has the ability to replicate. तो यहाँ पर vector की जो important जो feature है वो क्या है? That must be able to replicate. तो इस तरीके से जब एलियन डीएनए को लिंक किया जाता है विद द ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, इस तरीके से लिंक करते हैं कि ये जो एलियन पीस ऑफ डीएनए है, इट कैन रेप्लिकेट एंड मल्टीप्लाई इटसेल्फ इन द होस्ट ऑर्गेनिज्म. सो दिस आल्सो कैन बी कॉल्ड द क्लोनिंग और मेकिंग मल्टीपल आइडेंटिकल कॉपीज ऑफ टेम्पलेट डीएनए. एंड दिस सीक्वेंस इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर कंट्रोलिंग the copy number of the linked DNA or alien DNA or the target DNA. Understood? And if multiple copies of target DNA required, then the target DNA be cloned in the vector whose origin of replication supports high number. Yes? So, if one wants to recover many copies of the target DNA, then it should be cloned in a vector whose origin supports the high copy number. Now, selectable marker. What is selectable marker? Selectable markers, they help in identifying and eliminating known transferment and selectively permitting the growth of the transferment. So, they identify and eliminate the known transferment. जिस bacteria के अंदर transformation नहीं हुआ है, उसको वो eliminate कर देगा, और जिसमें transformation हुआ है, उसको वो selectively identify करके allow to grow. So, selectively permit the growth of the transferment. Now, here transformation process के अंदर क्या होता है? The procedure through which the rDNA introduced into the host bacterium and changes in the phenotype. I explained you now in the previous diagram only what is transformation. Now, for example, we will take the E. coli, Escherichia coli. So, in that E. coli, here normally the genes encoding resistance to antibiotic such as ampicillin, chloramphenicol, tetracycline or kanamycin are considered useful selectable marker for E. coli. So, E. coli ke andar jo gene isko resistance बनाते हैं पर्टिकुलर एंटीबायोटिक्स के लिए, उनको सिलेक्टेबल मार्कर की तरह यूज़ किया जाता है. तो वो कौन से एंटीबायोटिक्स हैं जिसके लिए रेजिस्टेंट बनाया जा सकता है ई कोलाई को? वो है एम्पिसिलिन, क्लोरेम्फेनिकोल, टेट्रासाइक्लिन और केनामाइसिन. द नॉर्मल ई कोलाई सेल डू नॉट कैरी रेजिस्टेंस जीन अगेंस्ट एनी ऑफ दिस. नॉर्मल ई कोलाई के अंदर ये रेजिस्टेंस नहीं होता है. अंडरस्टूड? सो व्हाट इज डन हियर? इट इज मेड इन और इट इज प्रिपेयर्ड इन सच अ वे दैट इट बिकम्स रेजिस्टेंट अगेंस्ट द एंटीबायोटिक इन ऑर्डर टू मींस सिलेक्ट इट एज अ वेक्टर. नाउ क्लोनिंग साइट्स. अब क्लोनिंग साइट्स में क्या होगा?
In order to link DNA, this alien DNA, the vectors need to have very few, preferably single recognition sites for the commonly used restriction enzyme. So the cloning sites, they are the region in the vector where ligation of the target DNA takes place. Ligation means addition, attachment. So jahan target DNA attach hoga, wo region hote hain cloning sites. And they are means created by normally used specific restriction enzyme at the recognition site or the restriction site within a vector where ligation of the alien DNA takes place. So यहाँ पर क्या किया जाता है कि the gene of interest is inserted at the restriction enzyme site located in any one of the antibiotic resistant gene or selectable marker genes. Such that the recombinant D vector will lose antibiotic resistance due to the insertion of foreign DNA to one selectable marker. So this is a means a process कि किस तरीके से cloning site का selection किया जाता है और ये work करती है. So cloning site preferably one होना चाहिए. Only one, क्यों? क्योंकि presence of more than one recognition site within the vector will generate several fragments which will complicate the gene cloning. So the gene of the interest is inserted into the or at the restriction site, restriction enzyme site located in one of the antibiotic resistant gene. ये सभी में नहीं, केवल एक place पर restriction enzyme है, वहाँ पर जो है जीन ऑफ इंटरेस्ट मतलब एलियन डीएनए इंसर्ट किया जाता है और दिस इज यूज्ड एज अ सिलेक्टेबल मार्कर जीन आल्सो दिस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन. तो इस तरीके से इसको किया जाता है कि जो रिकॉम्बिनेंट वेक्टर है इट विल लूज एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस ड्यू टू द इंसर्शन ऑफ फॉरेन डीएनए बट कैन स्टिल बी सिलेक्टेड आउट फ्रॉम द नॉन रिकॉम्बिनेंट वंस बाय द प्रेजेंस ऑफ इंटैक्ट एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस फॉर अनदर सिलेक्टेबल मार्कर. So we will see here in PBR 332, ये जो structure दे रखा है PBR 322, this is the vector, example of the vector commonly used in the RDT recombinant DNA technology. So this is genetically engineered plasmid, मतलब अब इस plasmid में भी चेंजेस किए गए हैं. एज आई एक्सप्लेन्ड यू इन द प्रीवियस स्लाइड की जो नॉर्मल प्लाज्मिड होता है, जो प्लाज्मिड होता है नॉर्मल ई कोलाई का, उसमें कहीं भी जो है डिजीज रेजिस्टेंस के जो जीन्स हैं वो नहीं होते हैं. सो इट इज़ प्रिपेयर्ड बाय मैनिपुलेटिंग. सो PBR 322 इज़ ऑल्सो जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्लाज्मिड एंड वाइडली यूज इन द ई कोलाई, इन द दैट ई कोलाई हेयर. अब इसके अंदर क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं, लेट वी सी हेयर. सो हेयर वी विल स्टडी दिस स्ट्रक्चर PBR 322. वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस आई विल एक्सप्लेन यू. दिस पी इज फॉर प्लाज्मिड एंड BR इज द बोलीवर एंड रोड्रिगेज साइंटिस्ट के नाम है. एंड 322 इट डिस्टिंग्विशेज दिस प्लाज्मिड फ्रॉम अदर्स डेवलप्ड इन द सेम लेबोरेटरी. सो हम इसके थोड़े से कैरेक्टरिस्टिक्स को हम स्टडी कर लेंगे यहाँ पर कि PBR 322 के अंदर क्या होता है. सो हियर वी विल सी दैट इन PBR 322 वॉट आर द वेरियस रीजन्स ना ई कोलाई के अंदर कौन कौन से इसमें रीजन्स होते हैं यहाँ पर. सो इसका जो साइज़ है वो 4.3 KB है और टू सेट्स ऑफ एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन्स होते हैं. देयरफॉर सिलेक्शन इज अ टू दैट स्टेप प्रोसेस. सो हियर द एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन दैट इज AMPR, R फॉर रेजिस्टेंस. सो द एम्पिसिलिन दिस MPR जीन इट एनकोड्स फॉर एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस प्रोटीन and TTR means tetracycline resistance gene which encodes for tetracycline resistance. So इसके अंदर ये दो resistance gene होते हैं, means two sets of antibiotic resistance gene होते हैं. Okay, now they have specific restriction sites for the different restriction endonucleases, means अलग अलग restriction endonucleases के लिए अलग अलग restriction sites हैं यहाँ पर, like for BAM H1,
then the here the cell H1, hind third, then CLA1, ECO R1, PVU 1 and PVU 2 and PST 1. Now, as I explained you already, the presence of more than one recognition site within vector will complicate. So, preferably only one recognition site must be there. And ligation of alien DNA. Now, process हम देख लेते कि ये कैसे होता है. मतलब ये PBR322 जो है किस तरीके से help करता है मल्टीप्लीकेशन एज वेल एज आइडेंटिफिकेशन दोनों में. सो द जो लाइगेशन होता है एलियन डीएनए का इज कैरीड आउट एट द रेस्ट्रिक्शन साइट प्रेजेंट इन वन ऑफ द टू एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स. अब यहाँ पर दो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स हैं, PBR322 के अंदर है एक एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन सीक्वेंस है और एक टेट्रासाइक्लिन जीन रेजिस्टेंस है. तो ये जो एलियन डीएनए है, ये एलियन डीएनए को इंसर्ट किया जाता है इन वन ऑफ द टू एनी वन किसी एक आइदर एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन वाले जो सीक्वेंस है वहाँ पर उसको एंटर किया जाता है. सो लेट वी सी, वी कैन लाइगेट अ फॉरेन डीएनए एट द बेम H1 साइट ऑफ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन इन वेक्टर PBR322. तो सपोज हम यहाँ पर ले लेते हैं कि हम कहाँ पर कर रहे हैं, बेम H1 पर. आई विल एक्सप्लेन यू इन दिस डायग्राम. हियर यू विल सी दिस इज PBR322. अब कहाँ है बेम H1 साइट, ये रही बेम H1. सो वी कैन लाइगेट अ फॉरेन डीएनए एट दिस बेम H1 दैट साइट ऑफ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस. अब यहाँ जो सीक्वेंस है वो किसके लिए है, ये टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन है वेक्टर PBR322 में. अब नाउ जो द जब हम यहाँ पर जो है डीएनए को इंसर्ट करेंगे एलियन डीएनए को, देन द रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड विल लूज टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस ड्यू टू द इंसर्शन ऑफ फॉरेन डीएनए बट कैन स्टिल बी सिलेक्टेड आउट फ्रॉम नॉन रिकॉम्बिनेंट वंस बाय प्लेटिंग द ट्रांसफॉर्मेंट ऑन एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम. तो अगर हमने यहाँ पर एलियन डीएनए इंसर्ट किया जो सीक्वेंस टेट्रासाइक्लिन के लिए रेजिस्टेंस था, तो अब ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमें मिलेगा उसमें उसका रेजिस्टेंस टेट्रासाइक्लिन के लिए ख़त्म हो जाएगा. आफ्टर दैट वी आर एबल टू सिलेक्ट द ट्रांसफॉर्मेंट फ्रॉम द नॉन ट्रांसफॉर्मेंट और द कॉम्बिनेंट फ्रॉम द नॉन रिकॉम्बिनेंट ऑल्सो. किस तरीके से करेंगे, सो हियर दैट वी कैन डू इट बाय प्लेटिंग द ट्रांसफॉर्मेंट. अब हम उसमें ऐसा करेंगे जो ट्रांसफॉर्मेंट की प्लेटिंग करेंगे एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम पर. तो जब इसको एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम में ग्रो किया जाएगा तो क्या होगा, ये एम्पिसिलिन के अगेंस्ट तो रेजिस्टेंट है, टेट्रासाइक्लिन के अगेंस्ट नहीं है. सो इट विल ग्रो. सो द ट्रांसफॉर्मेंट ग्रोइंग ऑन एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम व्हेन दे आर ट्रांसफर्ड ऑन अ मीडियम कंटेनिंग टेट्रासाइक्लिन. पहले तो इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इकोलाई में इंसर्ट करके उसको ग्रो करवाएंगे एम्पिसिलिन कल्चरल मीडियम पर. वहाँ पर वो अच्छे से ग्रो होगा क्योंकि एम्पिसिलिन के अगेंस्ट रेजिस्टेंट है. देन आफ्टर प्लेटिंग के बाद हम क्या करेंगे, इसको फर्दर ट्रांसफ़र करेंगे द नेक्स्ट वन. सो द ट्रांसफॉर्मेंट ग्रोइंग ऑन एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम आर ट्रांसफर टू द मीडियम कंटेनिंग टेट्रासाइक्लिन. टेट्रासाइक्लिन में इसको हम जो है ट्रांसफर करेंगे. तो जो रिकॉम्बिनेंट है, द रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो इन एम्पिसिलिन कंटेनिंग मीडियम बट नॉट ऑन द टेट्रासाइक्लिन. ये टेट्रासाइक्लिन पर ग्रो नहीं होंगे. बट नॉन रिकॉम्बिनेंट विल ग्रो ऑन द मीडियम कंटेनिंग बोथ. अब जिसमें रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ है वो बैक्टीरियम क्या होंगे, वो टेट्रासाइक्लिन और एम्पिसिलिन दोनों के कल्चर मीडियम में ग्रो करेंगे. सो इन दिस केस वन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन हियर टेट्रासाइक्लिन इज हेल्पिंग इन सिलेक्टिंग द ट्रांसफॉर्मेंट वेयर इज द अदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन गेट्स इनएक्टिवेटेड ड्यू टू द इंसर्शन ऑफ एलियन डीएनए एंड दस इट हेल्प्स इन द सिलेक्शन ऑफ द रिकॉम्बिनेंट्स. सो इन दिस वे वी कैन सिलेक्ट द transferment from the known transferments. Okay, so this is about the PBR 322. Now further some of that disadvantages are also there of the PBR 322, that selection of the recombinants due to inactivation of antibiotics is a cumbersome process, bahut lengthy process hai, because it due to the simultaneous plating on the two different antibiotics, because it requires simultaneous plating on two plates having different antibiotics.
And for that, what is needed here? Alternative selectable marker are also developed, which differentiate to produce color in the presence of chromogenic substance. इसको हम कहते हैं ब्लू वाइट सिलेक्शन. तो जो ऑल्टरनेटिव सिलेक्टेबल मार्कर हैं लाइक इन PuC8 प्लाज्मिड, दे डिफरेंशिएट रिकॉम्बिनेंट फ्रॉम नॉन रिकॉम्बिनेंट ऑन द बेसिस ऑफ देयर एबिलिटी टू प्रोड्यूस कलर इन द प्रेजेंस ऑफ क्रोमोजेनिक सब्सटेंस. ये कलर प्रोड्यूस करते हैं, उसकी बेसिस पर जो है हम ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं. सो ये जो प्रेजेंस होता है क्रोमोजेनिक सब्सट्रेट जो प्रेजेंट होता है, तो सो द प्रेजेंस ऑफ क्रोमोजेनिक सब्सट्रेट गिव्स द डिफरेंट कलर कॉलोनी एंड वी कैन आइडेंटिफाई. सो इन दिस व्हाट इज डन, अब इसमें हम क्या करेंगे, इन दिस डन इन द रिकॉम्बिनेंट डीएनए इज इंसर्टेड विद इन द कोडिंग सीक्वेंस ऑफ एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइड. तो यहाँ पर हम बीटा गैलेक्टोसाइडेज जो एंजाइम है उसके कोडिंग सीक्वेंस की हेल्प से करेंगे हम यहाँ पर ब्लू वाइट सिलेक्शन. सो अ रिकॉम्बिनेंट डीएनए इज इंसर्टेड विद इन द कोडिंग सीक्वेंस ऑफ एन एंजाइम दैट इज बीटा गैलेक्टोसाइडेज. तो यहाँ पर अगर हमने डीएनए इंसर्ट किया है देन दैट डीएनए विल लूज द प्रॉपर्टी टू प्रोड्यूस द बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम. सो इनएक्टिवेशन ऑफ द एंजाइम, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, क्योंकि बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम की साइट पर ही हमने एलियन डीएनए को इंसर्ट किया है, तो वो एंजाइम प्रोड्यूस नहीं हो पाएगा. ओके, एंड द प्रेजेंस ऑफ क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट दैट इज बीटा गैलेक्टोसाइडेज gives blue colored colonies if the plasmid in the bacteria does not have an insert. अगर उसमें foreign DNA नहीं है, bacterial cell के अंदर foreign DNA नहीं है, तो वो जो beta galactosidase produce करेंगी और वो एक characteristic color भी produce करेगी, that is the blue color. तो वो सारी कॉलोनी जिनके अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए नहीं है, दे विल गिव द ब्लू कलर्ड कॉलोनी. रिमेनिंग इन विच दिस एलियन डीएनए और फॉरेन डीएनए इज प्रेजेंट, दे विल नॉट प्रोड्यूस दिस बीटा गैलेक्टोसाइडेज. सो नो ब्लू कलर विल बी प्रोड्यूस, मीन्स दिस इज द ब्लू और वाइट सिलेक्शन. मीन्स ब्लू कलर कॉलोनी विल शो द नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स एंड वाइट कलर कॉलोनी विल शो द transformers. So presence of inert cell that insert cell into insertional inactivation of beta galactosidase and the colonies do not produce any color, these are identified as the recombinant colony. Understood? So this is blue white selection. So you understood here, first we have done the selection using the antibiotic resistance, and second we have studied blue white selection. Understood? Now let me see some vectors for cloning genes in plants and animals. So we will see here that bacteria and virus they transform eukaryotic cell by delivering genes. So we will see here certain vectors here in the plants and animals. Agrobacterium tumefaciens is a pathogen of dicot plants. So यहाँ पर वो bacteria और viruses select किए जाते हैं जो कि eukaryotic cell को transform कर सकते हैं by delivering the gene. अभी तक हमने prokaryotic cells का transformation पढ़ा था, अब हमको देखना है eukaryotic cell का transformation. So यहाँ पर एक example है TI plasmid of agrobacterium tumefaciens. This is the vector of for cloning genes in the plants. अब ये क्या है, लेट वी स्टडी इट. एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस इज अ पैथोजन ऑफ सेवरल डायकॉट प्लांट, पैथोजेनिक है. इट मीन्स दिस बैक्टीरियम डेवलप्स इन द डायकॉट प्लांट एंड एबल टू डिलीवर अ पीस ऑफ डीएनए विच इज नोन एज टी डीएनए टू ट्रांसफॉर्म नॉर्मल प्लांट सेल इनटू द ट्यूमर एंड डायरेक्ट दिस ट्यूमर सेल्स टू प्रोड्यूस द केमिकल रिक्वायर्ड बाय द पैथोजन. सो इस एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस की क्या प्रॉपर्टी है, ये पैथोजन एज अ पैथोजन डाइकोट प्लांट पर डेवलप होता है और जो इसका डीएनए होता है टी डीएनए, ये ट्रांसफॉर्म कर देता है प्लांट की नॉर्मल सेल को ट्यूमर सेल में. एंड देन दिस ट्यूमर सेल्स ऑफ दिस ट्यूमर दे प्रोड्यूस द केमिकल रिक्वायर्ड बाय दिस पैथोजन.
So this bacterium invades plants at the site of wound, transforming them and nearby cells to form a ट्यूमर कॉल्ड क्राउन गॉल. तो ये डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है. सो नाउ यू विल से देन हाउ इट कैन बी यूज एज अ वेक्टर इट्स प्लाज्मिड. सो वेन द बैक्टीरियम कॉन्टैक्ट्स अ डैमेज्ड प्लांट सेल, इट डिलीवर्स अ TDNA ट्रांसफर DNA फ्रेगमेंट फ्रॉम प्लाज्मिड इन टू द होस्ट सेल दैट इंटीग्रेट्स एट अ रेंडम पोजिशन इन द प्लांट सेल क्रोमोजोम एंड द ट्यूमर इंड्यूसिंग TIE प्लाज्मिड. इसका जो प्लाज्मिड है उसमें ये प्रॉपर्टी कि वो ट्यूमर इंड्यूस करता है, मतलब मल्टीप्लाई होता है, कई सारी सेल्स एक साथ बनाता है. सो दिस TIE प्लाज्मिड ऑफ एग्रो बैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस हैज नाउ बीन मॉडिफाइड इन टू द क्लोनिंग वेक्टर. तो इस पैथोजन जो पैथोजन कैपेबल है प्लांट पर डेवलप होने के लिए, उसका जो प्लाज्मिड है उसकी प्रॉपर्टी पता लगाई गई कि वो ट्यूमर क्रिएट कर सकता है, देन इट इज़ मॉडिफाइड इन टू द क्लोनिंग वैक्टर विच इज़ नो मोर पैथोजेनिक टू द प्लांट. अब ये पैथोजेनिक जो इसका फीचर है वो नहीं रहेगा क्योंकि उसको मॉडिफाई कर देंगे, जेनेटिकली मॉडिफाई कर देंगे, बट इट इज़ स्टिल एबल टू यूज़ द मैकेनिज्म टू डिलीवर द जीन ऑफ आर इंटरेस्ट. तो अब हम इसका जो DNA है, इसका जो प्लाज्मिड है इस एग्रोबैक्टीरियम का, उसको मॉडिफाई करके हमारे इंटरेस्ट के जीन को हम प्लांट में एंटर कर सकते हैं और वी कैन गेट द पर्टिकुलर प्रोडक्ट. ये डिजीज कॉज नहीं करेगा. अंडरस्टूड. नाउ नेक्स्ट, रेट्रोवायरसेस. ये जो है वायरसेस यूज टू क्लोन इन एनिमल्स. रेट्रोवायरसेस, यू नो दीज वायरसेस इन एनिमल्स हैव द एबिलिटी टू ट्रांसफॉर्म नॉर्मल सेल्स इंटू द कैंसरस सेल. तो रेट्रोवायरसेस दे कॉज द कैंसर. तो ये क्या करते हैं, नॉर्मल एनिमल सेल को कैंसरस सेल में कन्वर्ट कर देते हैं. मीन्स दीज रेट्रोवायरसेस दे आर कैपेबल टू मीन्स डेवलप एंड रेप्लीकेट इन द एनिमल सेल. दिस प्रॉपर्टी इज यूज. सो सिमिलरली रेट्रोवायरसेस हैव ऑल्सो बीन डिसआर्म्ड, मतलब उनको हार्मफुल जो प्रॉपर्टी है उसको एलिमिनेट करके डिसआर्म्ड एंड नाउ used to deliver desirable genes into the animal cells. तो उसमें भी manipulation किया जाएगा, engineered किया जाएगा. So an understanding of mechanism of delivering gene by pathogens to their host can help to understand the tools of pathogen and can be used to deliver genes of interest in the human. Now tumor inducing plasmid TI of agrobacterium tumefaciens modified into the cloning vector known pathogenic to the plant and have ability to deliver gene of interest to variety of plants. Retrovirus is also disarmed, unko harmful jo unka feature hai usko eliminate karke then genetically engineered karke and then after it delivers the genes of interest in the animals. And when gene of interest is ligated into a suitable vector then transferred into the suitable host and then it multiply. So understood, children? So these are the vectors. Now in the next part we will study further the complete procedure of the recombinant DNA technology after the tools.